तो मैं हूं आपका दोस्त विकास काल्टा और नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विकास काल्टा और आपका मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज एक बार फिर से मैं इंडियन ऑर्डिनेंस की राइफ़ल 3006 को ज़ीरो करने यहां पर आया हूं इस खूबसूरत मैदान में। और दोस्तों, ये जो राइफ़ल है ये मेरी राइफ़ल नहीं है, ये किसी और की है और मैं उनसे भी मिलाना चाहूँगा। ये है हमारे दोस्त बंटी ठाकुर जी और ये हैं हमारे एक्स सर्विसमैन जय सिंह जी और ये हैं सतीश जी। ये काफ़ी दूर से आए हैं, लगभग 70 से 80 किलोमीटर दूर से ये यहाँ तक आए हैं क्योंकि इनकी राइफ़ल में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। इस पर जो स्कोप लगा था ये प्रॉपर्ली काम नहीं करता था और आज हम इसको यहाँ पर ज़ीरो कर रहे हैं। और एक बार फिर से हम इसमें आपको दिखाएंगे कि किस तरह से हम राइफ़ल को ज़ीरो करेंगे। बाकी दोस्तों, आप हमारे इस YouTube चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये इंडियन ऑर्डिनेंस की राइफ़ल है 3006 और इस पे जो राइफ़ल स्कोप लगा है, अभी मैंने कुछ दिन पहले अपना राइफ़ल स्कोप आपको दिखाया था, ज़ीरो वाला वीडियो भी आपको दिखाया था, उसमें भी यही राइफ़ल स्कोप लगा था। ये डिस्कवरी का VT3 है 3-12-44 FFP और जो मेरे पास था वो 4-16-44 था। ये 3-12-44 है, बहुत ही बढ़िया स्कोप है। और एक बार आप यहाँ पर ध्यान दीजिए तो आपको लगेगा कि बहुत ही छोटा सा स्कोप है। देखिए मेरे हाथ के बराबर है, बहुत छोटा सा है और बहुत ही बढ़िया है, इसकी क्लियरिटी भी बहुत बढ़िया है। चलो शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, अब आपको सबसे पहले मैंने पहले भी वीडियो में बताया था, आपको बोल्ट बाहर निकालना है और बैरल के अंदर से आपको टारगेट देखना है और स्कोप के अंदर से भी आपको टारगेट देखना है। एक ही जगह पर आपकी राइफ़ल सेट होनी चाहिए। तो बैरल के अंदर से टारगेट भी दिखना चाहिए और स्कोप के अंदर जो रेक्टिकल है, जो प्लस है, वो भी आपको टारगेट के ऊपर ही आपको जिस तरह से मैं ला रहा हूँ लेफ़्ट राइट अप डाउन करके, जो भी स्कोप में आपके जहाँ से भी लेफ़्ट राइट अप डाउन होता है इस तरह से आपको लाना होता है। दोस्तों, अब मैं बिल्कुल रेडी हूँ फायर करने के लिए। आपको बता दूँ 168 ग्रैंड से मैं राइफ़ल को ज़ीरो कर रहा हूँ। मैं रेडी हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा पहला फायर था। दोस्तों, अब मैं सेकंड फायर के लिए रेडी हूँ। मैंने बुलेट लोड कर दिया है। ये मेरा दूसरा फायर है। दोस्तों, हमारा टारगेट जो है 2 इंच लेफ़्ट लगा है। अब हमें 4 क्लिक्स राइट करने होंगे और अब 4 क्लिक्स करने के बाद दोस्तों हम PPU 168 ग्रैंड से राइफ़ल को ज़ीरो कर रहे हैं। 2 इंच मुझे राइट आना है। मुझे 1 2 3 4 क्लिक्स मैंने राइट कर दिए हैं। अब मेरा टारगेट 2 इंच राइट आ गया है। अब मैं फायर करके चेक करूँगा। ये सामने हमारा टारगेट है 100 मीटर में। देख रहा हूँ तुमको क्या गाड़ी में। दोस्तों, 4 क्लिक कर राइट करने के बाद हमने 3 फायर फिर किए हैं और तीनों फायर हमारे काले बुलजाई में लग गए हैं। ये हमारा बुलजाई 2x2 इंच का था। दोस्तों, इसी तरह से हमने राइफ़ल स्कोप को ज़ीरो किया है। हम आपको इसका वीडियो नहीं दिखा पाए, हमने जो कैमरा लगाया था वो हमारा रिकॉर्ड नहीं हो पाया। अब हम इसकी जो कैप्स है इसको हम ज़ीरो पर सेट करेंगे। सिक्का, आपको एक सिक्का लेना होगा और सिक्के से इस कैप को आप आसानी से खोल सकते हैं। अगर आप पेचकस भी ले सकते हैं। इसी तरह से आप इसको बाहर निकालिए और स्कोप पर एक वाइट कलर का एक डॉट दिया रहता है, उसके सामने आपको ज़ीरो जहाँ पर कैप में लिखा हो उसको मिलाना होता है। ये देखिए इस तरह से आपको मैं थोड़ा सा दिखाने की कोशिश भी कर रहा हूँ। बिल्कुल ज़ीरो है। इसी तरह से दोस्तों देखिए, ज़ीरो और ये वाइट कलर का एक डॉट होता है, इसको आप मिला दीजिए और उसके बाद आप ऊपर से इसमें नट जो है लगा दीजिए इसी तरह से घुमा के। और
उसके बाद आप फिर से सिक्का ले लीजिए और सिक्के से इसको आप इस तरह से देखिए दोबारा से टाइट कीजिए। देखिए पूरा टाइट हो गया है। और अब हम साइड वाला लेफ़्ट राइट वाला कैप निकालेंगे। पहले इसी तरह से इसको नट को निकाल देंगे बाहर और कैप को बाहर खींच लेंगे। देखिए, और फिर आप कैप पर देखिए आपका ज़ीरो कैप पर कहाँ पर है, और उसको एक साइड में भी एक डॉट दिया जाता है, वहाँ पर भी आप इसको मिला दीजिए। ज़ीरो और डॉट को आप बिल्कुल आमने सामने पर मिला दीजिए और इसको कैप को लगा दीजिए। और उसके बाद आप इसमें उसी नट को दोबारा से टाइट कीजिए सिक्के की मदद से, जिस तरह से मैं कर रहा हूँ। और इसको आप अच्छे से टाइट कर दीजिए ताकि ये कभी खुले ना। दोस्तों इसी तरह से आप अपनी कैपों को ज़ीरो पर सेट कर सकते हैं। ये बहुत ही एक आसान तरीका है। दोस्तों इस तरह से हमने अपनी राइफ़ल को ज़ीरो कर दिया है। और मैं दिखाना चाहूँगा, ये देखिए हमारे दोस्त हैं सारे यहाँ पर, मैं इनको नहीं दिखा पाया, कबीर सिंह ठाकुर जी को, इनका काफ़ी सहयोग रहता है हमारे वीडियो में। तो यहाँ पे हमने राइफ़ल को ज़ीरो किया 100 मीटर में। धन्यवाद।